also have. How does this connect for GPIL? We have been studying the steel industry several times. We have been looking at the steel industry several times. Does this not give you raise your eyebrows? So similarly, what we were talking about, if you can know what is the main aspect of your kid, of your business, exploit that or focus that or grow that. Why I started with all this kind of a discussion? Because this is what we need to do going ahead. Okay? So this was strategically in my mind to get you all to the discussing about your kids and then coming to the businesses. Right? So any business you study, any business you read, any business you go about, like I know WhatsApp group mein company ka discussion hota like WTI caps. So Pankaj was saying ki WTI caps mein aisa kara, waisa kara, ye kara, wo kara, ye iska profit hi hai. Shashi sir was saying isme cash flow hi nahi hai. So looking at WTI, आप लोगों ने आपको पता तो चल ही गया होगा कि स्टॉक प्राइस इज रनिंग एंड एवरीबडी वांट्स टू बाय एंड ये हो रहा है वो हो रहा है इसके अंदर ऐसा चल रहा है वैसा चल रहा है और किसी ने क्या कर लिया किसी ने क्या कर लिया नीरज जी ने बहुत सारे लॉट्स ले लिए वो सब चीजें चल ही रही होंगी राइट दीज आर द नंबर्स व्हाट स्टेज ऑफ बिजनेस विल दिस कंपनी बी इन growth stage. Obviously, this is a startup. Will the startup business have cash flows? No, sir. Will the startup business will give dividends? No, sir. No, sir. Okay. Now, if I look at this startup, in March, with a 250 crore turnover, they have been maintaining their EBITDA margins at 7%, which is good. They had a 10 crore of PAT. In one half, it's a SME company, so half. It will not be quarters and quarters. In 190 crores of sales, you got 11 crores of PAT. Yeah, my sale 250 crores. Even if I extrapolate this, so I can get to a 400 crore sales. Yes or no? And I can get to a 400 crore sales with a tentative around 22 to 24 crores of PAT. Still, do you feel there will be cash flows? I don't think so. Because the working capital will be on those similar lines. Here, your working capital is, your receivables are going fast because it is more into B2B player than a B2C player. Now what I'm saying, does it make sense or no? Secondly, अगर आप सब लोग इस कंपनी में इतने एक्साइटेड हो रहे हो इतने इंटरेस्टेड ले रहे हो इतना आगे भागना चाह रहे हो look at the share capital. Why did the share capital from 3 crores went to 17 crores? Because they had given a dividend of 9:2. यहाँ पता चलता है, यहाँ पता चलता है. Bonus, sorry, not dividend, bonus. And they came out with a public issue on 15th of Feb. So this share capital would have definitely gone up more because many more shares issue करे. है ना? हाँ कि नहीं? Yes, sir. Now if मार्च और सितंबर और मार्च के अंदर मेरा कंपनी के पास 11 करोड़ का पैट है why the hell my reserves are going down? शेयर कैपिटल में उसका गया होगा ना बोनस के चलते भैया बोनस से रिजर्व का लेना देना है बोनस का रिजर्व का पैसा उठ के आपका उसमें चला जाएगा व्हाई द हेल योर रिजर्व्स आर गोइंग डाउन लॉसेस को सेटल मारा सर कुछ कुछ वो अनएक्सेप्शनल आइटम को मारा होगा सेटलमेंट
एक काम करो ना, एनुअल रिपोर्ट पंकज जी आपको लिंक दे देंगे, एनुअल रिपोर्ट में देखो ना लॉसेस कहाँ आ रहे हैं। लॉसेस नहीं होगा सर, एक्सेप्शनल आइटम। ठीक है मैं देख के बताता हूँ आपको, लिंक दीजिए हाँ सर। चेक करो, चेक करो, चेक करो, चेक करो। मेरा तो काम है आपको कंफ्यूज करना, मैं तो वही कर रहा हूँ। वो ठीक है सर। ये कोई लॉस वॉस नहीं हुआ है यहाँ पर। जब मैं बोनस दूंगा तो मेरा रिजर्व का पैसा उठ के मेरे कैपिटल में चला जाएगा, क्योंकि मेरे नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे फेस वैल्यू के हिसाब से। तो दिस इज व्हाट इज हैपन, द यस रेशियो इज 9:2, द रेशियो इज 9:2। सो मनी फ्रॉम हियर प्लस द 11 करोड़ ऑफ पैट हैज गॉन हियर, दैट इज व्हाई यू सी दिस डाउन। समझ में आया? यस नेक्स्ट, सर। दिस कंपनी केम अप विद द 94 करोड़ आईपीओ इन द एसएमई एक्सचेंज, एंड आफ्टर डूइंग द आईपीओ एक्सपेंसेस 88 करोड़ कुछ बचा है इनके पास। व्हाट इज द अमाउंट ऑफ कैश दे आर बर्निंग पर ईयर? इसको छोड़ दो, दिस इज एक्सेप्शनल। -3 करोड़, -8 करोड़। व्हाट इज द अमाउंट ऑफ कैश दे आर बर्निंग पर ईयर? अगर मैं 8 + 3 करता हूं तो कितना हो गया, 11। 11 को मैं 2 से डिवाइड करता हूँ तो मतलब 5 से 6 करोड़ का मेरा कैश बर्न है विद द अमाउंट ऑफ फ्लीट विच आई हैव टुडे। करेक्ट सर। अगर मेरा 5 से 6 करोड़ का कैश बर्न है और 88 करोड़ मेरे पास 15 फरवरी को आया है, और 6 करोड़ भी मानो या 10 करोड़ भी मानो मेरा कैश बर्न है 10 करोड़ साल का, तो कितने साल तक मैं अपने धंधे को स्टेबल रख सकता हूं? 8 साल तक तो ये जो कैश नेगेटिव है, ये जो कैश नेगेटिव है, ये नेगेटिव होने के बावजूद भी 8 साल तक आप इसको अपने बिजनेस को आइडियली अपने आईपीओ के पैसे से जिंदा रख सकते हो, क्योंकि ये जो कैश नेगेटिव है। व्हाट इज कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेशंस? तनख्वाह, वनखा, खर्चा, पानी, ये डेप्रिसिएशन, इंटरेस्ट, विंटरेस्ट सब एडजस्ट करने के बाद मेरे पास नेट कैश क्या बचा? ठीक है, तो इज नेगेटिव कैश फ्लो बैड? नॉट नेसेसरी, बट कैश फ्लो हैव टू टर्न पॉजिटिव एट सम पॉइंट ऑफ टाइम। नाउ व्हाट इज ही डूइंग? इज बाइंग इनटू फिक्स एसेट्स, करेक्ट। नाउ व्हाट आर हिज बेसिक फिक्स एसेट्स? बिकॉज ही इज अ पैन इंडिया प्लेयर एंड ऑल्सो अ प्लेयर इन दुबई वेयर ही इज सप्लाइंग रेंटल कैब्स, एयरपोर्ट कैप्स पिकअप एंड ड्रॉप एंड B2B कस्टमर। तो आपको क्या लगता है कि इसका सबसे मेजर जो एसेट होगा वो क्या होगा? कैब्स ही होनी चाहिए सर। कैब्स ही होनी चाहिए। ये इसके पास कितने कैब्स हैं और कितने ड्राइवर्स हैं? 7,000 को सर। सर सर 10,000 ड्राइवर 10,000 ड्राइवर्स, वाओ। 7,000 कैब्स है, ड्राइवर्स का आई एम नॉट श्योर। He's got 700 कैब्स एंड 1,000 ड्राइवर्स। 7,000 था ना सर। तो 7,000 कैब जो है, क्या वो 21 करोड़ के एसेट्स में 7,000 कैब्स आ जाएंगी? नहीं, लीज पे होंगे। लीज बेसिस पे हूँ। अगर वो लीज बेसिस पे होंगे और थोड़ा बहुत भी एसेट मेरे पास होगा, क्योंकि आप एक अंदाजा लगा रहे हैं क्योंकि आप ये अपने बिजनेस को स्टडी किया नहीं है, तो जो मेरा कैपिटल एम्प्लॉयड होगा वो लीज का जो मनी है, सपोज आई डोंट ओन 5,000 कैब्स एंड 5,000 कैब्स आर ऑन लीज, राइट? सो आई हैव नॉट स्पेंड द मनी टू बाय दीज 5,000 कैब्स, बट द अर्निंग्स फ्रॉम दीज 5,000 कैब्स आफ्टर पेइंग द लीज अमाउंट्स आर कमिंग ऑन माई बुक।
नहीं समझ में आता तो अच्छा से चित्रकारी करके दिखाता हूँ। तो आउट ऑफ यू से 7,000 कैब्स, जस्ट टेक एन एग्जांपल, 5,000 कैब्स तो मेरा लीज पे है एंड मान लो 2,000 कैब्स मेरा खुद का है, राइट। अब इन 2,000 कैब्स में मेरे को क्या चाहिए? मेरे को एक तो इंटरेस्ट कॉस्ट लगेगा क्योंकि मैंने बैंक से लोन लिया होगा, एक मुझे डेप्रिसिएशन लगेगा। यहाँ पर मुझे क्या लगेगा? केवल लीज रेंट लगेगा, रेंट लगेगा और तो कुछ नहीं लगेगा, और ड्राइवर सैलरी तो दोनों जगह लगी रही है। इफ आई गॉट 7,000 कैब्स, राइट। नाउ दीज कैब्स आर चार्जिंग एक्स अमाउंट टू द कस्टमर, विच वुड बी प्रोबेबली द सेम इन दिस केस एंड इन दिस केस, ओके। नाउ इज रेंट अ फिक्स कॉस्ट और अ वेरिएबल कॉस्ट? वेरिएबल कॉस्ट सर, क्यों रेंट तो नहीं सर सर, फिक्स कॉस्ट है सर, फिक्स कॉस्ट फिक्स सर डिपेंड कॉस्ट करता ना वो कंटिन्यूशन में। अच्छा हाँ उस तरीके नहीं, से वो रेंट इसलिए फिक्स कॉस्ट है, बोला कि साहब मैं तो आपको एक कैब 50,000 रुपये महीने में दूंगा जो ओनर है, राइट। और मान लो कि एक कैब आपको रेवेन्यू जनरेट करती है 1.5 लाख का, 50,000 में से आपने उसको दे दिया, 50,000 आपने उसमें से मेंटेनेंस निकाल दिया या ड्राइवर की तनख्वाह निकाल दी, नेट आपको 50,000 यहाँ बच गया। यहाँ पे आपके पास 1.5 लाख का रेवेन्यू आया, क्योंकि गाड़ी नई है, डेप्रिसिएशन परसेंटेज ज्यादा होते हैं, ईवी है जो भी है, यहाँ पर आपको मोटा मोटा मानो 50 या 60 या जो भी बचा है, और जस्ट एपर एग्जाम्पल, राइट। बट वेन यू आर कैलकुलेटिंग योर आरओसीज, योर आरओईज, आप तो इन दोनों को पकड़ रहे हो, ओके। एंड देन व्हाट आर यू डूइंग? यू से कि लेट्स ट्राई एंड कंप्यूट द रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड पकड़ने के बहुत सारे तरीके होते हैं, हम लोग पहले कई बार इस बात में बात कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। तो व्हाट इज कैपिटल एम्प्लॉयड? आइदर आई कैन टेक दिस एज माय कैपिटल एम्प्लॉयड, आरओसीए में ये तीनों फिगर आ जाएंगे, और व्हाट आई कैन डू इज आई कैन टेक द फिक्स एसेट्स, प्लस व्हाट आई कैन डू इज आई कैन डू माय प्लस माय वर्किंग कैपिटल, ये करंट लाइबिलिटीज यहाँ से मैनेज हो जाएगी। ऐसे होगा ना, क्योंकि जो लीज एसेट्स हैं, लीज एसेट्स का कैपिटल एम्प्लॉयड तो मेरे बुक्स में आएगा नहीं, बट उसका अर्निंग तो आ गई। तो आइडियली व्हाट एम आई डूइंग इज आई एम इन्फ्लेटिंग द न्यूमरेटर एंड नॉट डूइंग एनीथिंग विद डिनोमिनेटर। तो सुबह जो बात कर रही थी कि इसका आरओई आरओई 30% है, जब मैं इस आरओई आरओसी या जो भी आपको मेट्रिक देखना है इसको मैं लीज एडजस्ट करूंगा, क्योंकि न्यूमरेटर में तो मैंने उसकी इनकम ऐड कर दी लीज एसेट की, पर डिनोमिनेटर में भी तो मेरे को उसका कैपिटल एम्प्लॉयड डालना पड़ेगा ना। तो जब आप ये चीज करोगे तो ये जो आपके ये मैट्रिक्स हैं ये वाले ये चेंज हो जाएंगे। समझ में आ रहा है ये? सुनो तो जब ये आपके ये मैट्रिक्स सारे चेंज हो जाएंगे तो जो फिर आप देख रहे हो कि मेरा धंधा इतना हाई आरओसी है, हाई आरओई है, दैट मींस आपकी जो नजर है वो गलत है, और इसी फोमो में आके आप अपना पोजीशन बढ़ाते जा रहे हो बढ़ाते जा रहे हो, यू कैन बी रॉन्ग ऑल्सो। बिजनेस इज नॉट डूइंग एनीथिंग मिस्टेक, दे आर नॉट डूइंग एनी इलीगल वर्क, दे हैव टेकन अ एसेट ऑन लीज। वो आपको समझ में आ रहा है कि अगर 7,000 कैब्स हैं एंड वो ई बोलता है कि मेरे पास ईवी कैब्स हैं तो फिक्स एसेट में कहीं तो आना चाहिए। या फिर ये स्क्रीनर का डेटा ही गलत है, वो भी हो सकता है। ओके, सो दिस इज द वेबसाइट ऑफ द कंपनी, लेट्स गो टू होम।
ये एयरपोर्ट ड्रॉप पिकअप इंटरनेशनल दे हैव अ प्रेजेंस इन इंडिया एंड दे हैव अ प्रेजेंस इन यूएई, तो बुक का कैब दिस इज द कॉर्पोरेट वेबसाइट. आपको ये ग्रीन नंबर प्लेट दिख रही है टाटा की, जो ये ईवी गाड़ी आती है कितने की आती है? अराउंड सर 8 से 10 लाख पे स्टार्ट होती है ये गाड़ी. 10 लाख में मेरे को दिला दो यार. सर टियागो वगैरह कितने में? मेरे को ध्यान नहीं सर. टियागो शायद इतने कितने? टियागो 20 लाख में 10 लाख में दिला दो यार. आई थिंक 22 की है शायद. 22 में मैम प्लीज दिला दो, आई एम अ बायर. 22 टू 25 की रेंज में नहीं आती है कार्स? पता करो पहले. 40 लाख के ऊपर आएगी सर. हां जनरल जी को सब पता है. ठीक है जी. नहीं है अभी अभी ओला खरीद रहे ना इसलिए इनको पता है. हाँ सही बोलो सही बोलो सही बोलो. चलो सर लिया था तो मैं ये दिखाना चाह रहा था ना कि अब उसका पेंट्रेशन रूरल एरिया में भी आना शुरू हो गया है. ओ ऐसा राइट. नेवर ने उसको परचेज किया है, उसको पड़ा 1,07,000 रुपया. 160 107 107 है सर. ओके तो आपको समझ आया व्हाट इज द डिफरेंस ऑफ अ लीज एडजस्टेड आरओई एंड लीज एडजस्टेड नंबर्स, जो आप नंबर्स देख रहे हो. एंड कैन यू रिलाय ऑन नंबर्स फ्रॉम स्क्रीनर? आपको ये चीज का कुछ आइडिया लगा? हेलो सर, यही फॉर्मेट एक क्वेश्चन. हाँ जी आप पूछ लीजिए पहले. सर मैं ये पूछ रहा था जो लीज एडजस्टेड वाला आपने फॉर्मेट समझाया, ये फिर सर इनमें भी काम करता होगा कल्याण ज्वेलर्स या ये जो है जिनमें लीज लेते हैं ये लोग? बिल्कुल करता है, बिल्कुल करता है. जूडियो वगैरह हो गया जो भी ना, ये जो कल्याण जी ज्वेलर्स आपको जितने भी गोल्ड वाले हो गए या रिटेल वाले हो गए या टाटा ट्रेंट हो गया, ये आपको बोलते हैं कि मेरा आरओसी इतना हाई है, आरओई इतना हाई है, तो ये आपको बोलते हैं कि हम हमारा ये लीज एडजस्टेड आरओई है, आरओसी है या बेसिक हम ले रहे हैं. न्यूमरेटर तो हम बढ़ा रहे हैं लीज एसेट्स को लेके, पर डिनोमिनेटर का क्या मतलब सर? आप लीज को कैपिटल एम्प्लॉयड में काउंट कर रहे हो? हाँ हाँ एक मिनट. हाँ जी हाँ है. हाँ जी क्या बोल रहे हैं सर? नहीं मैं पूछ रहा था आप लीज को कैपिटल एम्प्लॉयड में काउंट कर रहे हैं सर? सर मेरे पास एक किसका एक मैट्रिक है. व्हाट आई डू इज आई मल्टीप्लाई द लीज रेंट बाय 6 or 7 अ कांस्टेंट एंड व्हाट आई गेट इज कॉल्ड आई कॉल इट एज अ कैपिटल एम्प्लॉयड. मतलब अमाउंट ऑफ कैपिटल आई वुड बी नीडिंग इफ अगर वो एसेट मेरा खुद का होता. ओके सर ओके. दिस इज अ थंब रूल फॉर्मूला आई यूज. लेकिन अगर आप लोगों ने बुक जोन के अंदर किताबें पढ़ी होंगी तो आप लोगों को इस चीज का आइडिया रहेगा, क्योंकि हमने कहीं पढ़ा था. अगर कोई इस बारे में कुछ याद कर सके तो सर हाउ टू पिक क्वालिटी, हाउ टू पिक क्वालिटी स्टॉक्स में है सर, ये सेकंड चैप्टर में है. चलो गुड अच्छी बात है आप लोग पढ़ाई करते हैं. एडजस्टेड बिट भी निकाला था और लीज एडजस्टेड कैपिटल एम्प्लॉयड भी निकाला था तब जाके वो ROE, ROC. तो फिर रियल लाइफ एग्जांपल में आप क्यों नहीं निकालते सर? ये तो रियल लाइफ एग्जांपल आपके सामने है कि नहीं? Then why the FOMO? कि such a high growth company with such a high ROCs and ROEs and I missed and the stock price is running and why the FOMO? And if you are buying मतलब out of your allocation strategy, why the FOMO? हाँ जी सर. सर एक क्वेश्चन था जी. पूछो ना सर. अगर कोई बिजनेस का मॉडल ही ऐसा है कि उसका काम लीज के चीजों को लेके ही चल रहा है तो इन दैट सेंस इसमें गलत क्या है सर? कहीं ना कहीं तो उसका डिप्रिसिएशन नहीं होगा, मैंने तो उसका बैंड बढ़ेगा ना सर?
मैंने बोला कुछ गलत है? पैट तो बढ़ेगा, मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, पैट तो बढ़ेगा, पर आपका रिटर्न मैट्रिक्स उसमें आपका फ्लॉड है ना, यू हैव टू एडजस्ट दोस. Yes, it is not wrong. It is not wrong. You will not be. Nobody will tell you to do that. But logically, it makes sense. अगर आपने numerator increase कर रहे हो, denominator को छेड़ नहीं रहे हो, तो your return matrix are inflated. And you will be seeing at this company as a very good company, but there is something more to it. Give me one second. I will just give you. यार एक बुक हमने पढ़ी थी, हाउ टू पिक क्वालिटी शेयर्स, उसकी अंदर बात कर रहे हो ना आप? हेलो, यस सर, चैप्टर में है उसका, शायद मैंने वीडियो भी शेयर किया हुआ है. आप रिकॉर्डिंग्स में जाके आपको उसका वीडियो मिल जाएगा, आप रिकॉर्डिंग्स में जाके देखिए. सो माय हम्बल रिक्वेस्ट इज बिफोर गोइंग एंड बाइंग आउट ऑफ एलोकेशन स्ट्रेटेजीज एंड आउट ऑफ द ब्लू मून, just have a look at all the pointers before doing any allocation to buy yourself, right? तो एक चीज तो ये थी. दूसरी चीज क्या थी जो मेरे को आपको शेयर करनी थी, is something I have shared in the current opportunities section. को आप देख सकते हैं, मैं दिखाता हूँ, मैं दिखाता हूँ एक सेकेंड. मेरे स्क्रीन पे कुछ दिख रहा है आपको? हेलो, हाँ सर, दिख रहा, दिख रहा सर. ये एक कंपनी है, सी अगेन नो रिकमेंडेशंस टू बाय और सेल, प्लीज डू योर ओन एनालिसिस, आई एम नॉट रिकमेंडिंग एनीथिंग, नो विल आई एवर डू. ये कंपनी है एसडी फिनसर्व, जिसका लास्ट 10 दिन का कुछ भाव कॉपी का डेटा है जो मैंने थोड़ा सा अरेंज किया है. अभी मैंने शुक्ला सर को बोला, सबको बोला, किसी ने मुझे भाव कॉपी दी नहीं, तो मैं क्या करूं? व्हाट आई डन इज These are just open high low close, which hardly matters. Last price, previous close price, number of trades, delivery quantity, not the traded quantity, and the amount and the date. So you see over here, this is 20th, 21st, 22nd, 23rd. ये February के आखिरी के 10 दिन हैं. So my number of amount traded was anywhere between 80 lakh rupees to 2.5 crores aggregate delivery. मान लो मैं previous close price पे या last price पे इसका मोटा मोटा पकड़ लेता हूँ, तो डिलीवर्ड क्वांटिटी इनटू दिस प्राइस गिव्स मी अराउंड समवेयर अराउंड दीस थिंग्स. सो इफ मैन आई सी दीस ट्रेड्स आर इन द रेंज ऑफ 600 टू 1800 मोटा मोटा, तो व्हेन माय अमाउंट, नंबर ऑफ शेयर्स को मैं देख नहीं रहा हूँ, व्हेन माय अमाउंट इससे 1 crore, 80 lakhs, 1.5 crores, 2 crores एंड माई नंबर ऑफ, अरे यार हेलो, एंड माय नंबर ऑफ ट्रेड्स आर मोर, व्हाट डज दिस सिग्निफाई? रिटेल पार्टिसिपेशन, ये रिटेल है, ये रिटेल है. लेकिन अगर आप एक चीज देखो, द स्टॉक प्राइस इज गोइंग डाउन, 468 466 448, फ्रॉम 20th, 21st, 22nd, 23rd, my stock price is going down. Look at the open price, 474, 470, 450. Share price नीचे जा रहा है. Warehousing हो रहा है सर. नहीं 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 नहीं. Share price नीचे जा रहा है. सारे lower lows break हो रहे हैं. Media में कोई news नहीं है. Amount छोटा है पर number of trades ज्यादा हैं. Retail है. Retail डर के मारे माल बेच रहा है. See, it's a T2T or maybe it's a dar ke mare maal bech raha hai. So what is my delivered quantity percent over here? My delivered quantity percent is more than 80-85-90%, which you can very well see from here. Agar main stockage ke app mein chala apna aapko dikhane ke liye SD pin. Please again don't take the name of the business. Aapko jaisa karna hai, main aapko sirf ek concept dikha raha hu. SD pin, I go to the deliveries over here and this was, say this is 22nd and 23rd. 22nd, my delivery quantity is 66%, 64%. So above 60% is my delivered quantity, right? So ये 60% value है. 2.5 crore पे का माल deliver हुआ है. 2.5 crore का माल deliver है, बाकी का trade होके आगे पीछे होके खत्म हो गया. छोड़ो उसको.
दिस इज रिटेल हु हैज सोल्ड. सडनली व्हाट हैपेंस इन द नेक्स्ट टू डेज द अमाउंट जूम टू 15 करोड़, 12 करोड़, 15 करोड़ एंड द नंबर ऑफ ट्रेड्स गो डाउन. नाउ दिस इज ऑल्सो डिलीवरी क्वांटिटी 26 and 27. When I go to 26 and 27, my percentage of the delivery quantity goes to 90%. तो हुआ क्या है यहां पर, ये जो एरिया है, आपको मेरा माउस दिख रहा है, ये जो एरिया है, ये वाला एरिया, प्लीज कंफर्म आपको मेरा माउस पॉइंटर दिख रहा है, नहीं दिख रहा है? दिख रहा है. यस सर. ये जो एरिया, अभी मैं जो बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनना. ये सुनने के बाद आपका टेक्नो फंडा मोमेंटम ट्रेडिंग माइंडसेट विल बी ड्रास्टिकली डिस्ट्रॉयड. ये जो एरिया है रिटेल को डरा डरा के वो गिरा गिरा के, द मेन पॉइंटर ओवर इज देयर इज नो न्यूज इन द मार्केट एज ऑफ नाउ. कोई न्यूज नहीं, कोई सोशल मीडिया नहीं, कोई इस बारे में बात नहीं कर रहा है. ये वो एरिया है जब रिटेल को डरा डरा के जान सुखा सुखा के माल छुड़वाया जा रहा है, शुद्ध देसी भाषा में बोल रहा हूँ, राइट और ये वो एरिया है, यहाँ ऑपरेटर रिटेल से माल समेट रहा है, यहाँ वही ऑपरेटर बड़े हाथी को माल दे रहा है. अगर ये नंबर ऑफ ट्रेड यहाँ कम हो जाते तो आपको बल्क डील और ब्लॉक डील में उनका नाम दिख जाता. सिंस ये नंबर ऑफ ट्रेड ज्यादा हैं और जो भी बड़ा हाथी है जो माल ले रहा है उसका आपको कहीं भी नाम किसी भी बल्क डील या ब्लॉक डील में नहीं दिखेगा, बिकॉज ही इज ऑल्सो बाइंग इन टू सेवरल अकाउंट्स. इफ यू वुड बाय बॉट मीन 5-10 अकाउंट्स, अमाउंट वुड बी बिग, दिस नंबर ऑफ ट्रेड्स वुड बी इवन स्मॉलर, राइट. So this is, they are also smart, they also know that we don't have to be getting our names in the bulk and block deals. So yahan operator ne maal sameta, retail ki jaan sukhai, mara, bade hathi ko maal de diya. Again the same thing happens. 900 trades, 460 trades. Now what has happened over here? Number of trades have increased and the amounts have increased. The retail has totally panicked. Retail has totally panicked. 430 bees price. 470 ka 430 aa gaya. Low was 420. So I am looking all the columns in, connecting all the columns. So low is 420. Somebody has sold. A big chunk has gone down. Retail has totally panicked. And 14 crores, retail doesn't have the power to do 14 crores delivery. Anything beyond 4 crores, 5 crores, it is not retail participation. So here the retail has totally panicked. Here, आखिरी सांसें चल रही हैं, यहां पर somebody has taken a delivery. Now this, 1st of March, what is the delivery quantity? Percentage, 92%. Right? तो अगर ये किसी ने बेचा है, number of trades are more, तो ये 3.44 lakh shares किसी ने तो लिए, and retail does not do 15 crores, one company, 345 max, and this is not an NSE listed script. ठीक है? Any questions? सर तो ये float corner हो रहा है. बिल्कुल. फ्लोट कैसे एडजस्ट हो रहा है, कैसे क्या हो रहा है, उसका मैं आपको एक तरीका दिखा रहा हूं. नाउ जस्ट टू डिस्क्लोज, दिस वाज द सेम पैटर्न आई ऑब्जर्व इन बीएससी एट 451. नाउ नो एक्सेल कैन डू दिस, नो ऑटोमेशन कैन डू दिस, ओनली द ह्यूमन माइंड हैज टू डू दिस. डजंट हैपन डेली. अगेन आई विल गिव यू द पॉइंटर्स. There should be no news in the market, no news in social media, in WhatsApp groups, in Momentum groups, in Techno Panda groups. There should be no part, no talk about anything. It is totally into ignorance mode. Everybody I am aware of has sold. Bekar company hai, chaldi nahi hai, stock price bekar hai, ye, everybody has sold.
Not even a single person has got a single investment allocation to this. Second pointer, there is no news on Google, no news on any place. No Twitter god wants to talk about this. Right? And there is chaos and there is total panic, and your charts have broken, the lows and the charts and the cup and handles have got broken, and all the technical indicators are bearish, and above all, कुछ बोलो तो हंसना मत, सबको बोल रहा हूँ, RS is negative. my favorite indicator RS negative है. जब किसी को नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, किसी को इसके बारे में बात नहीं करनी है, NBFCs are in a problematic zone and nobody wants to look at it. When other businesses are running and you want to buy those other businesses and you don't want to buy these businesses, I am a happy lazy man and I am sitting quietly. And there is no requirement for any insider news. There is no requirement for something to happen. What I am looking at is, Shukla ji ko shayad ab samajh mein aa gaya hoga ki how do I use the sheet? Yes, right? Sir. Jo aap, yes, abhi itne sari cheezein jo aap karte ho, usme dikhta hai nahi. What I am looking at is 12 crores, 15 crores, 15 crores. So tentatively 15 and 15 and 30 and around 40, 45 crores of worth of stock float has gone out, which is not big, that I know, which is not big. But if these kind of things keep on coming again and again and again and again, in BSC at that time, what was happening, in a matter of say 5-7 days, around 160 crores worth of float went out. If I can show you that, give me 1 second. So this was BSC at that time, and let me remove all indicators. This was BSC. This was the time. My buy price for BSC was 450 bucks. And uske baad bhi for next 2-3 weeks it was still going down. And the good part was, we didn't have this chart, right? So the good part was, this low was broken, whatever the low was, and this low was broken, and all the lows were broken. Okay? And if I see the RS, RS was negative here, definitely negative. This is RS. Right, sir. Tentatively, कितने CR का अगर ऐसा trade होता है तो आपको वो मतलब आपको थोड़ा सा interest create हो जाता है. Again, you are looking for formulas. Sir. Again, you are looking for formulas. No, depends upon 5,000 shares हैं sir. उसमें से कौन सा ऐसा वो कर रहा होगा? मैं थोड़ा sir depends upon the popularity of the business name in social media, depends upon market capitalization, depends upon the liquidity, depends on several factors. Now this what question I pose, you know, sir, this is not rocket science, over this is more of an art. See, science can be taught, art cannot be taught. This is more of an art. और मुझे नहीं लगता कि आपको ये चीज पहले कोई किसी ने शेयर किया होगा? नहीं सर, अभी मेरी तो एक आंख में साला ब्लड है, आप लोग कहते हो गेट वेल सून, एक साला भाव कॉपी मांगा तो किसी ने मुझे भाव कॉपी नहीं दिया, मैं भी डांट लगाऊं ना सबको? सर दिया था सर, अब अरे सर, अरे सर, सिंगल शॉट में ही है सर, अगर अरे सर आपको पता है सर, मुझे आपको तो पता है सर, आपको तो पता है कि जो काम करना है फिर उसमें देरी नहीं है सर।
आप लोग भी ये शीट बना रहे थे and these were the few factors and this was BS. I sold BSE around 39 because I found some another opportunity to invest money. उसके बाद ये ऊपर चला जाएगा मुझे नहीं पता था चला गया तो इसमें रोने की क्या बात है. But this was the point. Now, this is the technical point. और वो आपको fundamental point में बता ही चुका हूँ कि उसका valuation कितना सस्ता था, उसके पास cash on books था, उसके पास CDs में investment था, वो business specific चीजें होगी. बट सर उस टाइम पे आपके पास मतलब हाउ डिड यू कम अक्रॉस टू बीएससी मतलब वो अपॉर्चुनिटी दिखा कैसे आपको? व्हाई नॉट द मार्केट कैप वाज नथिंग द मार्केट कैप वाज कीपिंग अवे ऑल द इन्वेस्टमेंट्स एंड द एसेट्स एंड द कैश ऑन बुक मार्केट कैप वाज जस्ट 5000 करोड़ ओ सॉरी 500 करोड़ डू यू गेट एन एक्सचेंज फॉर 500 करोड़ वैल्यूएशन 6000 6500 करोड़ का बीएससी का मार्केट कैप था 3000 करोड़ कैश पड़ा हुआ 2000 करोड़ उसका सीडी सेल का इन्वेस्टमेंट पड़ा हुआ बचा क्या 500 करोड़ इतना पुराना एक्सचेंज 500 करोड़ के वैल्यूएशन में बीता है क्या एंड दिस वाज व्हाट वाज हैपनिंग दिस इज नॉट टेक्नो फंडा दिस इज फंडोटेक उल्टा मेरे को आज सेम पैटर्न एसडी फिनसर्व में दिखता है आई कैन बी रॉन्ग आल्सो डोंट टेक मी एट फेस वैल्यू डू योर ओन एनालिसिस आई कैन बी रॉन्ग आल्सो एंड इट हैज इनिशियली स्टार्टेड अभी तो 5-10 दिन ही हुए हैं और सर ऐसा आज की डेट में और भी स्टॉक्स में हो रहा होगा दिस इज वन ऑफ द स्टॉक ना लाइक एज यू मेंशन हब सब में हो रहा हां मेहनत कौन करे पॉइंट हुई है ना मेहनत कौन करे इट इज विद द भाव कॉपी लाइक किस पे सर ये अब पता नहीं सर मेरी भाव कॉपी और शुक्ला जी की भाव कॉपी अलग अलग हो तो वो तो मुझे पता नहीं मैंने तो बीएससी की वेबसाइट से निकाल ली मेहनत कौन करे सर सर एक ही है सर और ये सर जो आपको मैंने लिंक शेयर किया ना बीएससी में क्या होता है सिंगल क्लिक करके करना होता है डाउनलोड और इसमें आप रेंज दीजिए और सिंगल क्लिक पे आपको पूरे रेंज का वन मंथ का चाहिए वन मंथ का एक पीरियड का चाहिए तो सिंगल क्लिक पे एनएससी बीएससी जिसका चाहिए सारा है सर एज इट इज है सर मुझे क्या पता सर मैं तो अनपढ़ आदमी हूँ मुझे क्या पता सर मैंने तो आपको एक लॉजिक देना था मैंने आपको एक लॉजिक समझा दिया एक चीज बता दी अगर आपको लगता है कि आपको इसको यूज करना चाहिए कोलैबोरेट मेक योर डेटाबेस यू हैव गॉट प्रोग्रामर्स विद यू यू गॉट आईटी एक्सपर्ट्स विद यू मेक योर ओरेकल डेटाबेस और एसक्यूएल डेटाबेस अपलोड द भाव कॉपी मेक योर इट इज नॉट वेरी डिफिकल्ट टू फिल्टर आउट दीज फ्रॉम डेटा मेक योर डेटाबेस क्या है एक अमेजोन वेब सर्वर पे एक जगह तो रजिस्टर करानी कौन सा मुश्किल काम है मिलके कर लो प्रोग्रामर आपके पास वो सौरभ बैठा है ही इज अ एंड्रॉइड प्रोग्रामर और भी कुछ लोग होंगे जो आपके आईटी राकेश जी हैं आईटी एक्सपर्ट है तो जिसकी जो एक्सपर्टीज है उसको यूज करो ना यू माइट बी नीडिंग टू वॉच दिस रिकॉर्डिंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन एंड अगेन यूज योर एक्सपर्टीज Make your database, upload the bhav copies, get fetch the bhav copies from exchange website daily aati hai. Filter out. Ye cheez main Manu ji se karwa raha tha. But don't get me wrong, unko FOMO ho gaya ki sir aapne BSE le liya aur mere paise nahi bane aur aapke ban gaye. Tab uska to main kya karu? Agar aapko lagta hai ki aapko ek dusre se aapas mein competition karna hai to then that is your hindrance point. Then you can't grow. अगर आपको लगता है कि कोलैबोरेट करके कुछ भी करके तो इस सबको बेनिफिट मिले जैसा जिसका पोर्टफोलियो वैसा उसको बेनिफिट मिले देन यू कैन डू गुड इन इट सी ही वाज मेकिंग दिस शीट फॉर मी ऑन अ डेली बेसिस एंड इट वाज टेकिंग हिम हार्डली 2 मिनट्स टू डू दैट बिकॉज गूगल शीट के ऊपर गूगल एक्सेल शीट होती है ना उस पर किया था और वो एक हम लोग शेयर करते थे गूगल एक्सेल शीट को आप सब लोगों के साथ एंड इट वाज वेरी सिंपल बोलो क्या बोलते हो बोलो बोलो कुछ तो बोलो सर मैं ट्राई किया था मैं बना नहीं पाया कोई बात नहीं कोई बात नहीं अब ये मैं आपको क्यों बोल रहा हूँ ये सब चीजें क्यों बता रहा हूँ वो इसलिए बता रहा हूँ एक मिनट के लिए इंडिकेटर्स को मारो गोली इंडिकेटर जो है वो इंडिकेटर है
आपको जो भी टेक्निकल सिखाया जाता है वो एक विक को पकड़ा जाता है, ये ब्रेकआउट हो गया, चलो ये आपने मिस कर दिया कि ये बहुत लो है और ये रीटेस्ट करेगा और ऊपर आ जाएगा नीचे आ जाएगा, आप फंस जाओगे। मोर और लेस क्या करोगे, अब ये यहाँ हो गया, बारह डायमंड्स ऑलरेडी डबल, 400 450 टू 700 80% हो चुका है। ओके नाउ लुक एट अ कंपनी कॉल्ड सांगवी मूवर्स, ठीक है, दिस इज अ कंपनी कॉल्ड सांगवी मूवर्स। मैं आपको बार बार क्या बोलता हूँ, माय बाइंग प्राइस इज समवेयर अराउंड 100-140 बक्स, 100-140 बक्स दिख रहा है, मई ऑफ 2021, ठीक है, आया ना? यस सर। यहाँ कुछ हो रहा था क्या? अगर आपको लगता है वीकेंड है, नहीं फ्लैट आप, अरे फ्लैट को मारो गोली, फ्लैट को कौन देख रहा है, मैं फ्लैट को देख ही नहीं रहा हूँ, यहाँ कुछ हो रहा है क्या? अगर आपको लगता है कि आपको मेहनत करनी चाहिए और डेटा अरेंज करना चाहिए तो देख लो, अगर आपको कुछ मिलता है तो। आई तो एज अ डिस्क्लोजर जस्ट बॉट 5000 शेयर्स, अब मैंने वो जैसे अब उसको देख लेके मैं भूल भी गया, अब जैसे जैसे मेरे को फंड्स की जरूरत पड़ती थी, सोल्ड 1000 ईयर, सोल्ड 1000 ईयर, सोल्ड 1000 ईयर, सोल्ड 1000, स्टिल होल्डिंग 1000 शेयर्स, ये साला 100 रुपए का 1200 तो हो चुका है। Sanghvi Movers, 5000 shares were a very small quantity for me. Was a trade. अभी 2 साल हो गए ट्रेड चल रहा है, ट्रेड doesn't mean swing trading, momentum trading and posting images and posting photos. मैंने इतने लाख रुपए बना लिए, मेरा इतना परसेंटेज हो गया, wow, what insights. अटर बेवकूफी. So it has been a 12x. Sanghvi had some problems in Vietnam. They went to Vietnam and they could not do their work. They closed their subsidiary and they came out of it. Trade also can be with your thesis of the story, what the thesis is going about. And Sanghvi Movers mein kya hota tha ki they had a huge gross block, which was their rental cranes, and they had to take a depreciation, but the actual depreciation was not that much. The bookish entries were more. So still that trade is going. Abhi 12x to ho gaya hai. Aage pata nahi kya hoga. तो जो एरिया में आपको दिखा रहा था अभी, वहां कुछ है क्या? है क्या कि नहीं है? अब कौन मेहनत करे? गुरुजी सर तो आते हैं, बकबक करते हैं, चले जाते हैं, कौन मेहनत कर रहा है? कौन सर, आप वो गाइड कर दो, उसको बना लेते हैं सर। तो अभी मैं पिछले 1 घंटे से मैं क्या कर रहा हूँ, डाइट कोक नहीं पी रहा सर, पंकज जी ने मना कर दिया। वो तो मैंने सुना, डाइट कोक नहीं पी रहा सर, पिछले 1 घंटे से मैं क्या कर रहा हूँ, वो सीट बनाने के लिए। सर अभी समझ में आ रहा, आपने ये डैम को सीमेंट में भी एक्सप्लेन करा था, बट कैसे उसको डिकोड करना वो नहीं समझ आ रहा था, अभी मे भी थोड़ा बेटर वो मिल सके सर। जब जागो तब सवेरा सर, पर जागो तो सही। अब ऑनेस्ट ओपिनियन बताओ माय फ्रेंड्स, कितने ऑनलाइन टाइम हो गया आपको? आई थिंक कोविड के बाद से सब लोग इस फील्ड में ज्यादा इंटरेस्टेड हो गए हैं, और कितने लोगों ने आपको ये स्टडी सिंपल भाषा में डिकोड करके दिया सर? How the float is moving, I'm telling you that. See, it is a probability. There is no fixed formulas over here. You can use it as you like. Baki Rakesh sir ko pakad lo. Rakesh sir IT expert hai. डेटाबेस बनाना जानते हैं, ओरेकल डेटाबेस बनाना जानते हैं, एसक्यूएल डेटाबेस बनाना जानते हैं, ही कैन पुट द डेटा इन द डेटाबेस, ही कैन रन अ क्वेरी,
राकेश सर को किडनैप कर लो सब मिलकर, वैसे भी इसे हाथ से नहीं करते, हाथ से सोचता हूँ सर। वैसे भी राकेश सर कह रहे हैं कि फरवरी खत्म हो गया, मैं मार्च में फ्री हो जाऊंगा, तो राकेश सर को पकड़ लो, सौरभ को ले लो, सौरभ नेवर कम्स इनटू द कॉल बट ही इज आल्सो अ गुड आईटी आईटी एक्सपर्ट, यू नीड आईटी एक्सपर्ट्स फॉर दिस काइंड ऑफ थिंग्स, मेक योर एक्सपर्टीज, मेक योर डोमेन, यूज योर नॉलेज, एंड इज इट एक्सपेंसिव टू बाय सम वेब सर्वर स्पेस ऑन अमेज़न AWS और अ क्लाउड स्पेस, इज इट एक्सपेंसिव इन आज के जमाने में, सारे मीडिया यूज कर लो, मर्जी आपकी, एक साल में एक भी किया छुट्टी खत्म, फिर ट्विटर पे जाके भगवान बन जाओ सारे के सारे, यही तो होता है। ऑल राइट, क्या हुआ, नो कमेंट्स? सर वेरी इंसाइटफुल क्वेश्चन, सोच रहे हैं सर कैसे करना, मतलब इसलिए चुप हो गए सब लोग, तो आप लोग जब तक सोचो आई बी बैक इन टू मिनट्स, ठीक है? अच्छा बाय द मीन टाइम सर क्या बोलते हैं, क्वेश्चन था सबसे, यहाँ पे स्पेशल सिचुएशन का जो डीमर्जर का पैटर्न है वो कौन ट्रेड कर रहा है, थोड़ा बता सकते हैं कि आप रेगुलरली ट्रैक कर रहे हैं उसको, कोई भी है? कोई भी नहीं है, अमेजिंग। हाँ जी, आपने क्या किया, क्या बोला, सुना नहीं तुमने, मैंने तो रिस्पॉन्स नहीं किया, तो क्या यू आपका प्लीज नहीं, मैंने ये, हाँ माय क्वेश्चन वाज कि अगर जैसे पुराने लोग हैं यहाँ पे ना कई सारे, तो इज देयर समवन हु इज ट्रेडिंग स्पेशल सिचुएशन स्पेसिफिकली डीमर्जर्स, जैसे बाजेल का हुआ या उससे पहले अडन सॉरी अपना ऑल कार्गो टर्मिनस का हुआ, जो पैटर्न बताया था सर ने डीमर्जर वाला, तो इज देयर एनीवन हु इज एक्टिवली ट्रेडिंग दैट काइंड ऑफ सिनेरियो, अगर है क्या कोई, बिकॉज़ आई एम क्वाइट इंटरेस्टेड इन दैट, सो इज देयर एनीवन हु इज ऑलरेडी डूइंग दिस, आई होप माय क्वेश्चन इज क्लियर। राकेश जी सुनाए, समझ में आ गया क्वेश्चन? ना आज मतलब मेरी बात समझ में नहीं आई, राकेश जी सुनाई दिया आपको? नहीं सर, बात समझ में आ गया सर। हाँ जी हाँ जी, नहीं मुझे लगा बट आई एम नॉट, वी आर नॉट डूइंग, आधा समझ में आया आधा नहीं आया, बट मोस्टली सेम सम पैटर्न जो आपने सिखाया वे विल बी यूजिंग इट, आई थिंक दैट इज व्हाट आई अंडरस्टैंड, अभी मैं जा हूं थोड़ा नॉलेज भी है तो आई एम ट्राइंग टू हियर। ओह ओके ओके, डीमर्जर पैटर्न सर, डीमर्जर पैटर्न। आप अपना डाउट पूछ लो, अभी तो शायद कॉल में भी है, मैंने उनको कई बार पूछा है, मुझे बस ये था कि ना कि जो वैल्यूएशन निकालते हैं वो, और मतलब गुरजी सर ने तो बोला है कि इतना वैल्यूएशन आना चाहिए सर, वैल्यूएशन दो तरह से निकलता है, एक सेल्स टर्नओवर के हिसाब से, एक एसेट के तरीके से, मेरे हिसाब से बराबर है, है। और वो जो लेकिन कभी कभी क्या होता है ना कि जो एसेट है उससे ज्यादा वो अर्निंग आ जाती है डीमर्जर के बाद, जी वहाँ वैल्यू अनलॉकिंग हो जाता है, तो केस टू केस अलग हो जाएगा। जी सर,
और उसमें भी दो तरीके बनते हैं ना सर, एक लैगर्ड बन जाता है और एक जो है वो मेन जो प्रॉफिटेबल बिजनेस होता है वो हो जाता है। हाँ सर, हाँ हाँ, तो कई बार जो है ना बिकॉज आई एम मुझे वो चीज का जो मोमेंटरीली एक वो मिल जाता है ना, आर्बिट्राज मिल जाता है कि भले ही उसमें प्रॉफिट ना हुआ हो इतना, बट उसका वैल्यूएशन इतना चीप हो जाता है बेचने के वजह से कि मोमेंटरीली आर्बिट्राज हो जाता है कि डिफरेंस आ जाता है वैल्यूएशन में। वो तो रिजल्टिंग जो कंपनी आएगा बन के ना सर, उसमें वो पैटर्न बनेगा। जी जी जी, एक तो हो गया हेमिस्फीयर के जैसा जो अलग ही बात हो गया उसका, एक दूसरा हाँ, जिसमें जिसमें इंडिस्क्रिमिनेट सेलिंग आएगी वहां पे आपका वैल्यूएशन थोड़ा सा वो अच्छा आ जाता है। और ऐसे तो मेरे हिसाब से स्पेशल सिचुएशन में सिर्फ वैल्यूएशन कंफर्ट ही मिलता है, बाकी सारे केस में इन्वेस्टिंग नहीं बनता है। नहीं नहीं, वही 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 इन्वेस्टिंग का बात, यहाँ बस आर्बिट्राज का बात हो रहा था। आई वाज आस्किंग, आई वाज जैसे ऑल कार्गो टर्मिनस में हुआ वो एकदम से सेलिंग आया जी। व्हाट माय क्वेश्चन इज कि जब हम इसको ऊपर चढ़ने लग गया, चलो जैसे 130-140% तक दे दिया, तो वहां से वो ओवरवैल्यूएट हो गया क्या, वो कैसे जस्टिफाई करेंगे हम लोग? आई होप यू अंडरस्टैंड जी धनंजय जी। उसके लिए बिजनेस को आपको समझना होगा ना सर, तभी तो आप वैल्यू कर पाओगे। वहां पे अर्निंग के हिसाब से ही देखना पड़ेगा। हाँ, अर्निंग के हिसाब से देखना पड़ेगा मेरे हिसाब से, बाकी तो गुरजीत सर बेटर समझा सकते हैं इस टॉपिक पे। सैम, आर यू टॉकिंग अबाउट आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी और डीमर्जर पैटर्न? देयर टू थिंग्स, डीमर्जर पैटर्न में आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटीज, उसमें ये सर ने यही बताया है, डीमर्जर पैटर्न में आर्बिट्राज अपॉर्चुनिटी में सपोज देयर लाइक से कौन सा था वो अरे कौन सी सपोज एक अभी जो लेटेस्ट आ रहा है क्वेस्ट कॉप आ रहा है राइट जी, तो उसमें थ्री आप बाजल को ही देख लो ना, बजाज इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को ही दे दो ना, वो करीब करीब 2300 जिसमें एक गुड बिजनेस है और एक बैड बिजनेस है, तो अगर हम उसको डीमर्ज कर रहे हैं तो वैल्यू अनलॉकिंग तो तुम उसके सेल्स के टर्नओवर से देख सकते हो कि कितनी मार्केट शेयर उसको कितनी मिलेगी, तो वो हो जाएगा उसके पास। उसमें ये देखना होता है कि उसमें बड़े इन्वेस्टर्स कितने बैठे हुए, मतलब म्यूचुअल फंड्स कितने बैठे हुए। अगर नहीं, वो समझ गए जी, वो वहां से इंडिस्क्रिमिनेट सेलिंग आ गया, वो हो गया क्योंकि उनके मार्केट कैप के हिसाब से बैठता नहीं है, तो उन्होंने बेचना चालू कर दिया, राइट? दैट आई अंडरस्टूड, एंड इट स्टार्टेड गोइंग डाउन, और फिर वो साले सेलिंग ऑब्जर्व हो जाते हैं, और वो सेल होने के बाद उसका वैल्यूएशन इतना डाउन हो जाता है कि जो मार्केट कैप दिया है उससे भी वो सस्ता हो जाता है, तो वहां पे एक वैल्यू गैप हो जाता है जहां पे हम आर्बिट्राज कर लेते हैं। तो वो तो मेरा एंट्री हो गया, हाउ आई विल एग्जिट ऑन द बेसिस ऑफ दिस, मतलब वैल्यूएशन की कहा मानू कि भैया इसमें आपको बचा नहीं। तो बैट सर आ गए, बैट सर बता देंगे। नहीं, मेरे मुझे पता नहीं आप लोग क्या बात कर रहे थे, पर मेरा नेक्स्ट पॉइंट ये था कि हाउ डू यू एग्जिट योर पोजीशंस इन बुल मार्केट्स एंड ट्राई एंड अवॉइड ड्रॉडाउंस। आई थिंक ये क्वेश्चन सबके दिमाग में होगा, राइट? यस सर, यस सर, भी है सर। तो देखो, वैल्यूएशंस और ये सब चीजें तो आपको तब अपडेट होंगी जब आपको रिजल्ट्स आएंगे। तो हाउ डू यू एग्जिट ऑन सेविंग और ड्रॉडाउन? आपने 25-50-100-200% कमा लिया, उसमें आपने 25-30% ऊपर से नीचे छोड़ दिया या आपको लॉस हो गया, तो देन योर लॉस गोज मतलब योर प्रॉफिट मिनिमाइज, कम हो जाएगा आपका प्रॉफिट, इससे कैसे बचा जाए, यही सवाल है। सबका यही सवाल है सर। इसमें एक पॉइंट और ऐड करना है, जैसे सर कुछ स्टॉक्स हम लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से लेते हैं कि हाँ ठीक है वो फ्यूचर ग्रोथ भी दिख रहा है, और मैंने स्टॉक में लेट्स से 200-300% बना भी दिया, फिर वो वहां से ड्रॉ डाउन करना स्टार्ट होता है, अब उसमें रहे कि एग्जिट करे, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट में को अच्छा दिख रहा है बट और कंपनी अर्निंग्स भी दे रही है लेकिन वो गिरे जा रहा है कंटिन्यू। एक काम करते हैं, कोई ऐसी कंपनी जिसके आपको फ्यूचर प्रोस्पेक्ट अच्छे दिख रहे हैं और जो चल गया और पिछले कुछ टाइम से जो गिर रहा हो जिसमें आपको क्वेश्चन मार्क आ रहा हो, ऐसा कोई भी? सैक्सॉफ्ट। अभी सर मुझे तो नहीं पता था ना आप सैक्सॉफ्ट का नाम लेने वाले हो। नहीं, आपको नहीं पता सर, लाइव ही बात कर रहे हैं, इसके पहले तो आपको फोन करके नहीं पूछा ना। नहीं सर, अब की बात रिकॉर्डिंग लाइन पे हो आप? हाँ, इससे पहले नहीं पूछा आपने मेरे से। Sir, I use a very simple thing called Progo, and this is what Progo is all about.
See, I have not given you Progo details in the recent past, in the last 1 or 2 years. This is Progo. The green line is the professionals and the red line is the public. आप उसको वीकली डेली मंथली कैसे भी यूज करना है वो आपकी मर्जी राइट सिखाने से पहले बोलने से पहले मैं आपको ये चीज बोल रहा हूं कि इसको मार्केट टाइमिंग के लिए मत यूज करना दिस इज नॉट फॉर ट्रेडिंग इफ यू वांट यू कैन यूज इट फॉर ट्रेडिंग आई डोंट यूज इट फॉर ट्रेडिंग ये सैक सॉफ्ट है मेरे पास यहां सिर्फ चार चीजें रहती 1, 2, 3 और 4 अगर मैं कोई प्राइस मोमेंटम या कोई चार्ट देख रहा हूं तो पहली चीज तो मैंने जो ये वॉल्यूम्स हैं आप देखो ये वॉल्यूम्स को मैंने वो ग्रीन एंड रेड को हटा के एक ही कलर कर रखा है आई डोंट वांट टू गेट डिस्टॉर्टेड बाय ग्रीन बार्स एंड रेड बार्स दिस इज वीकली तो दिस इज अ 10 वीक मूविंग एवरेज द वॉल्यूम सिंपल एज इट कैन गेट खत्म दिस इज 30 एवरेज फिनिश दिस इज विल स्टॉप जो मैं आपको शेयर कर चुका हूँ नथिंग मोर देन दैट एंड दीज आर 52 वीक हाईज एंड 52 वीक लोस बस इसके अलावा कोई इंडिकेटर नहीं कुछ नहीं This is as simple as it can get. Now, what is Progo? See, अभी जो मैंने आपको एक चीज शेयर करी where you see people are buying and big shots are buying and ये वो लोग हैं जिनको जितना सस्ता होगा जितना स्टॉक प्राइस गिरेगा उतना वो accumulate करके रखना चाहते हैं They have access to lot of money. They are never short of money, right? And they are the people who can, maybe the promoters who can drive the business. Professionals are the people who will come and influence you on social media, who will tell you to buy, who will mentor you, who will give calls, or he will want him to buy. And these red ones are we the public, which keep dancing in and out, in and out, in and out. So, you see this. This is Saksoft. It made a high of what? 330 bucks and uske baad till the stock price is going down the professionals are coming out the professionals are coming out agar aapko chahiye to main aapko ye chiz batata hu ye in this zone till sorry till this zone professionals are coming out your stock price is going up simple dikh raha Again, your stock price is still going up. Professionals are out. Now, this is before this rally of what? 20%. Before the rally of 20%, your professionals are out. Again, this is not a market timing tool. This is just a tool to protect you from your drawdowns. Again, you see, thoda sa flip-flop. Again, it is down. Again, it is down. Right, and again it is down. This is for weekly, मतलब maybe 1 महीना, 2 महीना, 3 महीने का. इसी को अगर आप monthly चले जाते हो, तो this is monthly. अगर आप long term जाना चाह रहे हो और 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल की story में जाना चाह रहे हो, let's come down to weekly first. Let's try and understand this. जितने भी ये twist and turns बन रहे हैं, twist and turns, right? Suppose this is my twist and turn. It is coming down, coming down, coming down over here. Maybe I am not selling because of price is stable. Once it is down from this twist and turn, maybe at the price of, let's take a closing price of 324. यहाँ देखना, 324. ये 324 पे बंद हुआ है. उसके बाद भी stock price ऊपर चला जाता है. This is the time I should be very scared. That's all. और अगर आप देखोगे, आपका moving averages continuously going to the upside. This is the time I should be very scared. In spite my stock, और यहाँ क्या होगा? यार मैंने बेच दिया, रुक जाता, और ऊपर चला गया, थोड़ा और पैसे मिल जाते. यहाँ आपको ऐसा feeling आएगी. When I can am doing momentum or when I can add my position, I can add my position over here. When this one, two, simple चीज़ है, कोई high-fi logic नहीं है. Maybe on this candle. And I'm taking the highest point, 221. I bought at 221. Okay? So take the bottoms, take the tops as your risk zones, risk points. It will work every time? No, it will not work every time. Take the tops and then take the bottoms. Ye mera
अगर मैं इसको हाइड कर देता हूँ, सॉरी पूरा ही है, दिस इज माई जस्ट सेकंड, ठीक है, सो दिस इज माई बॉटम ओवर हियर, दिस ब्रेक्स ओवर हियर, दिस इज द टाइम आई शुड बी वेरी स्केयर्ड, गेट आउट ऑफ इट और रिड्यूस योर पोजिशन इफ यू आर इन्वेस्टेड, बट डोंट वर्क ऑन वीकली एंड डू वॉट एवर यू लाइक, दिस इज द टाइम, सी दिस इज द टाइम, वॉट इज द वैल्यू ऑफ दिस पीक 5.5, वॉट इज द वैल्यू ओवर हियर 3.3, what is the value of this peak 7.7, so I say I am buying here on this peak 240 rupees ka bhav hai, fir bhi aapko ek doubler milta hai provided you know the business, aapne study kiya hai, aapko dhanda pata hai kya nahi, thoda sa aapko problem aa rahi hai ki mujhe ye business ko samajh nahi aa raha hai, IT business hai isme kya cyclicality aayegi, you can use this to गाइड योरसेल्फ। अभी जब ऑफलाइन मीट हुई थी तो मैंने आपको ये थोड़ा सा दिया था, ये टूल क्या है मैं आपको ट्रेडिंग वाले उसमें इसका लिंक शेयर कर चुका हूँ, आप जाके इसको अपने ऐड कर सकते हो, यू कैन यूज इट एज यू लाइक। हाँ सर, मैं इसको यूज कर रहा हूँ पर थोड़ा डिफरेंट तरीके से कर रहा था, तो आपको यहाँ पर कितना प्राइस है स्टिल नॉट क्रॉस दिस दीज बार्स, प्राइस है स्टिल नॉट, 300 रुपए का प्राइस टूटा नहीं है, 310 का प्राइस टूटा नहीं है, प्राइस आपका 337 है बट स्टिल माई 14.4 हैज कम, मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स दिस विल गिव यू एन इंडिकेशन कि यार यहां पर आप अपनी थोड़ी सी पोजिशन आपको रखता है कि मुझे रखना है, इसको कम कर लो या इसको एग्जिट कर लो, एज यू हैव अ विल स्टॉप विच इज स्टिल नॉट स्टॉप आउट, बट The point, the problem is, अगर मैं ये 14 point ये बात कर रहा हूँ और यहाँ से लेके यहाँ तक, can I take a 26% loss after maybe falling this percentage, after falling 10%, तो क्या मैं पीक से 35 से 40% drawdown में ले सकता हूँ, तो this is a 35 to 40% drawdown, can you take that, is what you have to decide, if you can't, then you have to look at these kind of things. No. Right? Any name anybody wants to take, any name, any company name, any business. सर एक इसको भी देख लेते हैं सर, सांगवी मूवर्स को ना, सांगवी मूवर्स उसमें कुछ रिवर्स ही हो रहा है सर, इसलिए सोचा एक बार देख लीजिए आप सांगवी मूवर्स, ये देखो सांगवी मूवर्स, मैं ये सब चीजें हटा देता हूँ, आराम से देखो, अब आप बोलो क्या यार ड्रॉइंग यार ब्रश, माय दिस लो हैज बीन ब्रोकन टिल व्हाई द हेल यू आर नॉट सेलिंग सांगवी मूवर्स, लुक एट दिस, व्हेन माय दिस लो हैज बीन ब्रोकन, करेक्ट, स्टैग्नेंट एंड 52 वीक हाई, नेवर सेल अ बिजनेस एट 52 वीक हाईज, my this low has been broken but I'm making a 52 week high, my this low has been broken again I'm making a 52 week high, right, never sell any business at 52 week high, buying my this high has been broken, now please look at this carefully, agar aap dekh pa rahe ho usko to, buying my this high has been broken, what is this high, this high, मेरा इसका हाई प्राइस क्या है 826 दिख रहा है आपको, 826.95 दिख रहा है क्या, कैन एनीबडी सी 826.95 हाई, हाँ सर दिख रहा है, नीचे ग्रीन बार की वैल्यू क्या है 1.51,
हाँ सर, यहाँ मेरे ग्रीन बार की वैल्यू क्या है? ग्रीन बार की वैल्यू क्या है? 3.70 सर. 3.7. सो 3.7 इज मोर देन 1.5. यस और नो? यस. प्राइस हैज नॉट क्रॉस्ड दैट हाई. इट्स अ वीकली चार्ट, ये कोई ब्रेकआउट नहीं है. इसका प्राइस क्या है? 826. इसका प्राइस क्या है? 880. तो दिस बार इज 826. दिस बार इज 800. दिस बार इज 818. बड़ा कौन सा है, 826 और 818? सी आई एम नॉट कॉम्प्लिकेटिंग यू. वॉल्यूम प्रोफाइल, वॉल्यूम 826 बड़ा है ना, तो ब्रेकआउट तो हुआ नहीं है. राइट सर. एंड लुक एट द वैल्यूज ओवर हियर, 1.51 एंड 3.7. यू कैन बी, इवन इफ यू बाय एट 820, यू कैन बी अ हैप्पी बायर ऑफ 50% गेन्स इन अ मैटर ऑफ 3 weeks. तो मैं आ रहा, मैं क्या बोलूं? हाँ सर, वो आ रहा है कि उसका नीचे वैल्यू, प्रोफेशनल का वैल्यू बढ़ रहा है, उसने पहले ही बाइंग कर दी वहां पे एक तरीके से. अगर मैं उस तरीके से रीड करूं तो बिफोर गिविंग द ब्रेकआउट इवन. बट व्हाट आई डिस्कस्ड जस्ट बिफोर द ब्रेक वाज समथिंग बियॉन्ड दिस आल्सो, वेयर द बिग गन्स वांट टू एक्युमुलेट. एंड व्हेन विल द बिग गन्स एक्युमुलेट? व्हेन दीस प्रोफेशनल्स विल सेल एंड गिव यू अ टाइम टू सेल ऑन सोशल मीडिया. हम ऐसे ही प्रिंसिपल की बात कर रहे थे. तो कहते हैं सचिन सर, ये आपको दिख रहा है कि ये प्रोफेशनल बाइंग हुई है, ये अचानक से एक बार आई है. दिस इज द प्रोफेशनल बाइंग, राइट? दैट इज व्हाई यू सी द स्टॉक प्राइस वेंट अप बाय 17% इन 1 week. वाओ, रिकवर हो गया, बॉटम बन गया, सब कुछ बन गया. उसके बाद क्या हुआ? दे आर नॉट इंटरेस्टेड. एंड नाउ व्हाट इज हैपनिंग? नाउ व्हाट इज हैपनिंग? ध्यान से देखो, पब्लिक इंटरेस्ट गोइंग डाउन. ठीक है, पब्लिक इंटरेस्ट इज गोइंग डाउन. नोबडी वांट्स टू बाय एसडीएन सर, एंड दे आर एक्यूमुलेटिंग. तो आई एम नॉट ट्राइंग टू टाइम द मार्केट. मैं आपको पहले ही बोला, डोंट ट्राई टू टाइम द मार्केट. व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू इज, अगर मेरे को वो भाव का भी डेटा एनालिसिस जो हमने अभी करने की कोशिश करी वो करके मुझे ये प्रोफेशनल भी उसी जोन में जा रहा है, तो इसका मतलब, हेलो, इसका मतलब प्राइस सर गलती से हो गया. कोई नहीं, इसका मतलब ये है कि प्राइस को नीचे दबा के रखा हुआ है, प्राइस को मार के रखा हुआ है. एंड दे वांट टू एक्युमुलेट. नाउ इन सी दिस जोन, अगेन आई लॉस्ट द टूल. इन दिस जोन क्या हो रहा है? व्हाट इज हैपनिंग? द पब्लिक इज गेटिंग इंटरेस्टेड. प्रोफेशनल उसको सपोर्ट कर रहे हैं, पब्लिक इज गेटिंग इंटरेस्टेड. और यहाँ पब्लिक को फंसा के अटका दिया गया. तो जो भी मेरे भाई ने यहाँ माल खरीदा है वो अब रो रहा है. कमिंग बैक टू योर सांगवी मूवर्स, you see Sangvi movers, I could use it in some different way also. Is this the professional buying on a monthly basis crossed the public buying on a monthly basis? आपको price दिख रहा है sir? मेरा arrow क्या price के ऊपर है? 74 rupees पे निकला ना. चार्ट में प्राइस दिख रहा है 89 rupees. हाँ हाँ सर. और मैंने आपको बोला सर मेरे पास 85 का पड़ा हुआ. हाँ सर, आपने बताया था. समझ में आ रही कहानी? अग्री. अब क्यों आ रही समझ में कहानी? देखो ध्यान से दिखाता हूँ. इफ यू रियली वांट टू बी ऑन द चार्ट, व्हाट इज दिस? व्हाट इज दिस? This is collapse, 56% fall in 1 month, collapse.
और अगर आप दाओ थ्योरी फॉलो करते हो तो क्या ये लोअर लो बन रहे हैं सब? क्या ये लोअर लोज हैं है कि नहीं? है सर। टेक्नो फंडा तो यहाँ किसी हालत में काम करने को बोलेगा नहीं, और आपका जो मार्केट है वो कितना कोलैप्स कर चुका है, 90% ड्रॉप खत्म हो गई, ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगी। इस 90% ड्रॉडाउन में एक बार भी प्रोफेशनल बाइंग, एक बार भी पब्लिक बाइंग के ऊपर गई है क्या? नो। ठीक है, पहली बार प्रोफेशनल बाइंग आपकी पब्लिक बाइंग के ऊपर आई है, और अगर मैं दुनिया का कोई टेक्निकल लगा लूं, ये लो टूट गया, अरे यार ये लो टूट गया, अरे लो टूट गए, ओहो ठीक है, और ये लो टूट गया, ठीक है, और ये लो टूट गया, ऐसा कौन सा लो नहीं जो टूट नहीं गया? अरे लो टूट गया ना, राइट सर। ये पॉइंट आ जाता है 2020 कोविड, द स्टॉक प्राइस हैज कम डाउन, 6 साल का लोस टूट गए, 6 साल का ब्रेक डाउन हो गया है, 6 साल पहले ये 40 रुपए का था, अभी ये 40 रुपए का हो गया। ठीक है, बट वाई दिस एंड डिड इट वेंट डाउन अगेन, zigzag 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 चलता रहेगा, डिड इट वेंट डाउन अगेन। पब्लिक इज नॉट इंटरेस्टेड, पब्लिक वॉन्ट्स टू सेल, जिसने भी लेकर रखा है वो अपना प्रॉफिट बेच रहा है, अपना प्रॉफिट बुक कर रहा है। द इन्वेस्टमेंट इज गॉन अप बाय 1200%। सो सपोज आई बॉट 1000 शेयर्स ओवर हियर, कितने के हुए? 85 रुपीज के 1000 शेयर्स कितने के हुए? कितने के हुए? 85,000। एंड टुडे दोस 85,000 शेयर्स आर 1200 bucks। We can buy stocks worth of 85,000, but the problem is, can we hold so much? Sir, मेरे साथ सेम जर्नी हुआ है सेक्स ऑफ में ना, इसीलिए मैंने वो क्वेश्चन लिंक किया इसके साथ कि सांगवी में ऐसा ना हो जाए। हो जाए तो हो जाए, हाँ मतलब आप तो ध्यान रखेंगे ना सर। हो जाए तो हो जाए, बिजनेस चल रहा है, हो जाए तो हो जाए। और किसी को अपना कोई बिजनेस देखना है, समझना है? जीएमडीसी देखिए ना प्लीज, टूल मैंने आपको शेयर किया हुआ है। हाँ सर, अ गुड एरिया टू बाय जीएमडीसी वाज दिस 50 bucks। और मेरी बात बताए क्या है, ये जो 50 bucks मैं आपको बोल रहा हूँ ना, क्या एक ब्रेकआउट आ गया? ब्रेकआउट आ गया। आई एम थिंकिंग हियर, आपने या तो ये ब्रेकआउट देखा होगा या आपने यहां कहीं लिया होगा। ऑलरेडी द स्टॉक प्राइस इज डबल्ड इन द मैटर ऑफ फ्यू मंथ्स, सर इसमें ये जो पब्लिक प्रो के आगे 14-17 ही आ रहा है, इसको कैसे रीड करते हैं? अभी आपने उसमें समझाया है कि जैसे होता है, लेकिन मतलब एग्जैक्टली कैसे रीड करते हैं इसको, एक बार वापस क्लियर कर दीजिए सर इसको। रीड करने की जरूरत क्या है, मैंने आपको समझाया नहीं इसको रीड करने के लिए, वो छोड़ो ना। फॉर्मूला के पीछे क्यों जा रहे हो, वो छोड़ो। नहीं वो कैलकुलेशन निकाली थी ना सर, वो लिखना, वो आवाज कट गई थी आपकी ना जब आप समझा रहे थे ना। व्हाट इज द वैल्यू हियर, 1.79। व्हाट इज द वैल्यू हियर, हियर 7 अगस्त 7 अगस्त 7 8 ये चेक करो इसको। ₹200 में भी मैं अभी ये लिया होता जीएमडीसी, यू वुड स्टिल हैव गॉट अ डबलर। सी द लॉन्गर द टाइम फ्रेम द लेसर द सिग्नल्स, द लॉन्गर द टाइम फ्रेम द लेसर द सिग्नल्स। अगर आपको डर लग रहा है, यस यू शुड बी स्कैर्ड, यू शुड बी स्कैर्ड, यू हैव ब्रोकन द लो, यू शुड बी स्कैर्ड दिस प्राइस, यू शुड बी स्कैर्ड, और यू शुड बी रिड्यूसिंग योर
क्या कहते हैं पोजीशंस. नाउ आरएस डज नॉट वर्क ऑन निफ्टी. क्या ये चलता है कि निफ्टी पे? निफ्टी फिफ्टी so after the covid fall here I got an professional buying or professional interested in the markets and the market was down by 1% in that month. kya ye breakout se pehle ki kahani hai ya breakout baad mein aaya? picture aapke samne hai. here This is my danger zone. 381, 381 or something. Here, okay, look carefully. ये मेरा low क्या? 381, correct? What is my low over here? What is my low over here? 352, right? 352 is less than 381. Okay. How much did the market fall after that? 11% Nifty down in a matter of 3-4 months. Now again, this price is going. This is going up, but am I crossing these highs? No. Am I crossing these highs? I'm not into any venturing trader. I'm not a trader. Ding dong, ding dong, ding dong. जब तक मेरे को clear नहीं है, मैं नहीं हूँ. This is my first zone. What is the value of this peak? 52.21. दिख रहा है आपको? मैं arrow mark कर देता हूँ. What is the value of this peak? 52.21. दिख रहा है? हाँ सर, दिख रहा है. What is the value of this peak? 99.51. Cross ho gaya? Hmm. Is this bar high greater than this bar high? Yes. Greater. Iska hai 18,251. Iska hai 18,089. Aapke breakout aane se pehle. Pehle hi aa gaya niche. आपके प्रोफेशनल्स पहले ही एंटर होना शुरू हो जाएंगे. अगेन चीज आपको मैंने आइडिया बता दिया. देयर आर एंडलेस वे टू यूज इट. डोंट यूज टू टाइम द मार्केट. यूज इट फॉर प्रोटेक्शंस ऑफ योर पोर्टफोलियोज. आई यूज इट दैट वे. आई नेवर यूज इट टू टाइम द मार्केट. यू कैन यूज इट बाय मेकिंग द फ्लिप फ्लॉप्स के ऊपर. यू कैन यूज इट बॉटम्स के ऊपर. यू कैन यूज इट विद द क्रॉस ओवर्स. ये तीन तरीके हैं उसको यूज करने के. छोटे मोड में जाना है छोटे मोड में जाओ. बड़े मोड में जाना है बड़े मोड में जाओ. अगेन दिस इज योर टाइम टू बाय. दिख रहा है? ये क्रॉस ओवर हो गया. ये पब्लिक क्रॉस ओवर भी हो गया और पिछले पीक का क्रॉस ओवर भी हो गया. एंड दिस यहाँ पर साला कोई ब्रेकआउट है क्या अभी? अगर टेक्निकली खेलना है, अगर टेक्निकली खेलना है तो ब्रेकआउट तो आपके यहाँ आएंगे. यहाँ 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 ब्रेकआउट आएंगे. 2 हफ्ता पहले नहीं सर. आई थिंक प्रोटेक्शन के लिए काफी अच्छा है ये. मतलब क्योंकि अभी सभी के पोर्टफोलियो में ऑब्वियसली कुछ स्टॉक्स है जो अच्छे प्रॉफिट दे रहे हैं. इफ मार्केट गोज डाउन तो वो प्रोटेक्ट करने के लिए ये इस टूल को अगर अभी से प्रैक्टिस करे और सही तरीके से मैनेज करे तो वी कैन यूज इट. एंड सी मार्केट्स आर गोइंग अप. एवरीबॉडी इज इनटू फियर. सारे रिटेल ही बात कर रहे हैं बाजार गिरेगा गिरेगा गिरेगा. रिटेल बात कर रहे हैं. रिटेल बाहर है. अगर बाजार गिरेगा रिटेल पहली बार हो गया. प्रोफेशनल अपना पिछला जो लो है वो तो ब्रेक करके नहीं गया ना. क्या मार्केट गिर रहा है? कब गिरेगा क्या होगा आपको पता चल जाएगा. और कोई कंपनी? ये सभी इंडेक्सेस में काम करता है सर? जैसे स्मॉल कैप भी या इस पे भी या आपने ऑब्जर्व किया करता है सर? कुछ देखना है किसी को? और टूरिज्म फाइनेंस ये दिख रहा है? इसमें डरना चाहिए कि नहीं डरना चाहिए?
यस सर आई होप द कंसेप्ट इज क्लियर नो हाउ यू कैन प्रोटेक्ट योर डॉट अब बाकी जो देखना है जो कंपनी है तरीका मैंने बता दिया है कौन कौन रिकॉर्डेड है रिकॉर्डिंग पोस्ट कर दूंगा आप लोग देख सकते हैं इफ यू वॉन्ट टू डू टू टाइम इफ यू वॉन्ट टू ट्रेड इट इज अप टू यू मेरा कोई इसमें वो नहीं है कॉपीराइट इफ यू वॉन्ट टू प्रोटेक्ट योर पोर्टफोलियो इट इज अप टू यू मैंने आपको लॉजिक दे दिया तो बिफोर क्लोजिंग एक चीज और दिखाऊं क्या सर दिखाई दो हाँ जी दिखाइए ना वही ना मैं पता नहीं जब कॉल होती है सब लोग इतना सुस्त क्यों हो जाते हैं खाना नहीं खाया लगता सब में 3:30 बजे 3:30 बजे पैकेट बंद हो गया खाना खाया कि नहीं खाया सबने खाया सब खाया क्या खाया सर आलू आलू मटर खाया दाल और क्या खाया मैं सऊदी में रहता हूँ सर मोस्टली नॉनवेज मिलता है क्या बात है सर पब्लिक में आके नॉनवेज की बात करते रिकॉर्डिंग लाइन पे इसीलिए चुप हो गया ना सर मैं अरे सर मेरा नेट स्लो हो गया आई डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग टू द नेट गिव मी वन सेकंड पता नहीं क्या हो गया मैं आपको वो बीएससी का वो टाइम दिखाना चाह रहा था जब वो जो हम बात कर रहे थे ना चलो मैं जब हम वो बी एस सी में डिलीवरी वाला जब वो भाव कॉपी की बात कर रहे थे ना दैट टाइम प्रो बाइंग वॉज नॉट इक्वल टू द पब्लिक मतलब पब्लिक बाइंग से भी नीचे थी वो एंड वंस दे वर एक्यूमुलेटिंग एंड दे वर टेकिंग द डिलीवरीज ऑफ द कंपनी आ गया आई शो यू उसके बाद प्रो बाइंग स्टार्ट हुई है एंड दिस इज वॉट इट इज And this was the area. So I've told you two things. Don't mix it up. This was the area. And see this. Right? The pro buying was even lesser than the public buying. ठीक है तो वी हैव डिस्कस टू स्ट्रेटजीज डोंट मिक्स इट अप यूज इट सेपरेटली एंड प्रोटेक्ट योर ड्रॉडाउन्स हैप्पी मेरे को आवाज नहीं हेलो जी सर चलो सर Okay then.